हे गाइस, वेलकम बैक टू अ न्यू वीडियो। आपको तो पता ही होगा कि लास्ट वीडियो में हमने शोरूम खरीदा था, तो आज हमने शोरूम के लिए कार्स और बाइक्स दुबई से इंपोर्ट करवाए हा। ये कार्स हा जो हमने मंगवाई ही। ये फर्स्ट का नाम रोल्स रॉयस ही और ये सेकंड का नाम आप लोग कमेंट में बांटो और ये थर्ड का नाम फॉर्च्यूनर ही। बाइक्स का नाम कमेंट में बांटो। मी इन कार्स और बाइक्स को शोरूम में लगाता हूँ। टैब तक आप वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करो। सो गाइज ये लगा दी अपनी कार्स और बाइक्स।